अस्सलामुअलैकुम, वेलकम टू MTS कम्युनिटी। दोस्तों, उम्मीद है आप सब लोग खैरियत से होंगे। आज की इस वीडियो में हम आपके लिए लेकर आए हैं CNC मशीन, कंप्यूटर न्यूमेरिकल कंट्रोल मशीन, जो है 3 एक्सिस CNC मिलिंग मशीन। जब हमने यूनिवर्सिटी में 3rd सेमेस्टर कंप्लीट किया, उसके बाद ICAT पीरियड में हमने ये इस प्रोजेक्ट पे काम किया। तो उसी दौरान इसकी मैंने वीडियो क्लिप्स रिकॉर्ड की थी, जो आज आपके साथ शेयर करने जा रहा हूँ। इसमें हम आपको बताएंगे कि हमने कैसे इसको स्टार्ट किया, कौन कौन से स्टेप किए और इसको कंप्लीट किया। तो सबसे पहले हमने जो हमारा आइडिया था, माइंड में जो आइडिया था, उसको हमने सॉफ्टवेयर के ज़रिए, प्रो इंजीनियर सॉफ्टवेयर के ज़रिए उसको मॉडल किया। ये मॉडल हमने, ये आपके सामने मशीन, इसको मॉडल किया और इसका सारा का सारा जो क्रेडिट है वो असदुल्ला तारिक को जाता है। उसी ने इस पर काम किया है, इसको मॉडल किया है। फिर जब हमारे पास ये मॉडल हो चुकी है, ऐसे कि आप देख सकते हैं हमारा प्रोडक्ट ऐसे होगा, फिर हमने इसी तरह जैसे हमारे पास मशीन थी, हमने इसको ट्रांसफॉर्म किया हमारे रियल प्रोडक्ट में और स्टेप बाय स्टेप हमने अपनी रियल प्रोडक्ट बनाया, जैसे आपके सामने आप देख सकते हैं। तो आज की वीडियो में ये सारे स्टेप जो हमने किए आपके साथ शेयर करेंगे। मॉडलिंग जैसे की वो भी आपके साथ शेयर करेंगे और उसको बाद में हमने रियल में जैसे जैसे कंप्लीट किया वो भी आपके साथ शेयर करेंगे। चलिए आइए आप वीडियो की तरफ बढ़ते हैं, वीडियो स्टार्ट करते हैं। हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।
हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और बेल आइकॉन पर क्लिक कीजिए ताकि हर आने वाली वीडियो सबसे पहले आप तक पहुंच सके।
इस वीडियो में आपने देखा कि मशीन कैसे बनी। इंशाल्लाह नेक्स्ट वीडियो में हम आपके लिए लेकर आएंगे कि इस मशीन पर वर्किंग कैसे होती है और कुछ वर्किंग किसी ऑब्जेक्ट पे वर्किंग करके भी आपको दिखाएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसको लाइक कीजिए और अपने दोस्तों से शेयर लाजमी कीजिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। नेक्स्ट वीडियो तक इजाज़त दीजिए। अल्लाह हाफ़िज़।